हेलो मेरे दोस्तों, अगर आप गोवा गेम्स से रुपए कमाना चाहते हैं तो भाई आप बिल्कुल सही ट्रिक पर आ चुके हैं। आपके लिए एक बहुत शानदार ट्रिक लेकर आया हूं जिससे आप गोवा गेम्स से बहुत ज्यादा पैसे अर्न कर सकते हैं। सबसे पहले आपको मैं प्रूफ दिखा देता हूं। तो दोस्तों ये है मेरा आज का बेनिंग प्रूफ जिसमें मैंने 19,600 रुपए बिन किए। अगर आप भी ऐसे ही बिन करना चाहते हैं तो भाई आपको इसका लिए बहुत ही शानदार ट्रिक लेकर आया हूँ। सबसे पहले आपको भाई सिर्फ टेलीग्राम ओपन करना है और आपको भाई आपके सामने ये चैनल आ जाएगा। सिंपली चैनल को आपको यहाँ पर ज्वाइन कर लेना है और यहाँ पर भाई सब प्रेडिक्शन चलती रहती है और आप इस चैनल की प्रेडिक्शन को फॉलो करते हैं तो भाई आप 100% विन करेंगे। यहाँ पर मैं कई बार स्ट्राइक भी लगवाता हूँ तो आप उन्हीं स्ट्राइक का फायदा उठा सकते हैं।